हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग। वेलकम बैक टू माय वीडियो। तो जैसे कि पिछली बार आप लोगों ने देखा था, मैं एक हॉस्पिटल में फंस गया था जहाँ से मैंने एस्केप कर लिया था। लेकिन उसके बाद मैं सुबह से किडनैप हो गया था और मुझे दूसरे हॉस्पिटल में लेके चले गया था मैं। फिर अभी मुझे ये इसका फाइनल पार्ट है। ये यहाँ से मुझे निकलना है फाइनली। तो इस वाले डॉक्टर का नाम डॉक्टर डेविड है और यहाँ से अभी निकलना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हम निकलते हैं। सबसे पहले तो तो ये कह रहा है कि यहाँ का जो डॉक्टर है वो पागल हो गया है। तो ये जो है ये मदद करेगा उसके लिए। तो चलते हैं, जहाँ पे एरो आ रहा है वहाँ चलते हैं। ओ ये क्या है? तो ये है डॉक्टर डेविड। ऐसा है इतना वो डॉग। भाई भागो, चीज सुन के बाद में टॉक करेंगे अब। अरे बाद में इसे टॉक करेंगे गाइस। अभी ओह माय गॉड गाइस, यहाँ पे तो लेजर्स ही लेजर्स हैं। ओह हाँ हाँ, थोड़ा सा मिस हो गया। चलो कहाँ जाना है? यहाँ पे इशारा आ रहा है, किसी काटे हैं यहाँ पे। तो यहाँ से चलेंगे। नाइन वन। क्या इस तरफ इशारे आ रहे थे, इसी तरफ जाके जहाँ एरो जा रहा है वहीं जाऊंगा। ये तो थोड़ा एसिड टाइप है, ये पूरा ये। हाँ तो फाइनल कर दो। हाँ ठीक है, बोल रहे थे। ये हाँ जी हाँ जी, वरना पैरों में कांच छुप गए मेरे। ओह, ये ले यार, बारीक बारीक है यहाँ। आई मुझे तो सब्सक्राइब कर दिया करना आप लोग, ताकि मैं और भी ऐसे मजेदार एक्सपीरियंस ला जाऊंगा। फाइनली हो गया। अभी आपको ही आवाज है कि ओई ओई, क्या यहाँ पे इतने लेजर्स क्यों बिछाए हुए हैं?
ये इसने क्या किया हुआ है एक्सपेरिमेंट? मेरे ख्याल से अरे पॉपी के टाइम में वो हाथ नहीं लग रहे कैरेक्टर के ग्लव। आ जाऊं वेंट पे यहाँ नहीं जा सकते। खैर अभी हमें चलो भाई आ गए फाइनली। भाई यहाँ से चलते हैं, ये भी लॉक है यार गेट, नहीं जाना पड़ेगा। अच्छा इसका नहीं एरो इधर जा रहे हैं तो भाई एरो का सही है, एरो बोल देता है ऐसा। चलो ये तो इजी पीजी है यार, इजी पीजी है भैया भाई, ये तो बहुत ये होते हैं प्लेट। ये मैंने घर पे खाया, मैं तो खिलाऊंगा। ओए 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 अरे कभी आगे हो गई। अबे यार अब क्या करूं मैं यार, मेरी हेल्थ भी चली गई, लेकिन छोड़ो अब आगे बढ़ते हैं। क्या हाइड इन ओपन सेल, अच्छा जस्ट मेरे आंखों के सामने था वो। छुप छुप के आना पड़ेगा मेरे ख्याल से, मैं समझ जाऊंगा। हाँ तो मैं क्या कहता हूँ, ये जो वायरिंग जा रही है ना यहाँ से यूं करके, तो यहाँ ये रास्ता है।
यार ये संशोधन तो करना पड़ेगा ताकि ये जो है ना ये सही हो जाए। इस गेट में मिलते हैं ये जा रहा है ठहरो। यहाँ पे पार्क हो रहा है बहुत तेज। ठहरो ठहरो। कोई नहीं जम करके जम भी तो नहीं हुआ चलते हैं तो ये क्या अच्छा ये टूटी टूटी है ना मैं यहाँ नहीं चढ़ना वरना मारे जाएंगे। मेरे मुझे अच्छा कर लिया हमने escape? नहीं नहीं मुझे तो बचा है रोड तो ये है पूरा एक्टिवेट। हाँ अगर गलती से भी मैं पाऊँ टच हो गया मैं मारा जाऊंगा। ओके मैं हूँ हीरो प्लेयर इस साइड जाना है। हाँ यार सारा मैं कहाँ रोड पे आया हूँ। चलिए ओ, ओ, ये बड़ा खतरनाक था वो डॉक्टर ड्राइवर। ठीक है अब झूला पे रहने ही दो भाई। नहीं भाई